हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपना चैनल कुसुम कुशवाहा किचन में। आज लेकर आए हैं दालचीनी की बनी चाय जो हेल्थ के लिए बहुत ही यूजफुल है। तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले गैस पर हमने पतीली रख दी है और इस पतीली में हम 4 कप पानी को ऐड करेंगे। 4 कप पानी ऐड करने के बाद इसमें हम 6 से 8 मिलीग्राम दालचीनी को ऐड करेंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं फ्रेंड, दालचीनी एंटीवायरल है, यह इन्फेक्शन से बचाती है। अब इसे हम ढककर 8 से 10 मिनट के लिए बॉईल करेंगे, वो भी मीडियम फ्लेम पर। तो चलिए 8 से 10 मिनट के लिए बॉईल होने देते हैं। यह देखिए 8 से 10 मिनट हो चुका है और दालचीनी ने अपना कलर छोड़ चुका है। यह देखिए फ्रेंड, दालचीनी हमें सर्दी, जुखाम, खांसी से भी बचाता है और यह कोविड वायरस से भी बचाता है और चमड़ी इन्फेक्शन से भी बचाता है, जैसे दाग, खाज, खुजली। अब इसे हम कप में निकाल लेंगे। तो चलिए फ्रेंड, इसे हम कप में निकाल लेते हैं। यह देखिए, इसे हम चाय छन्नी से छानेंगे नहीं, क्योंकि दालचीनी हमारा खड़ा है जो आराम से निकल जाएगा। अब इसमें हम पतंजलि का हनी यूज करने वाले हैं। 1 चम्मच हनी निकालेंगे और 1 कप में मिक्स कर देंगे इस तरह से। इसी तरह से बाकी के सभी कपों में हनी को डालनी है और अच्छे से मिक्स कर लेनी है फ्रेंड। जानते हैं फ्रेंड, यह चाय हमारे ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल रखता है और पेट से जुड़ी अनेक समस्याओं को भी ख़त्म कर देता है। इसलिए हमें दालचीनी का यूज करना बहुत ही ज़रूरी है यदि लाइफ में स्वस्थ रहना है तो। इस तरह से हमारा दालचीनी की चाय बनकर तैयार हो चुकी है फ्रेंड। तो आप भी ट्राई कीजिए और स्वस्थ रहिए।